तो LG इन्वर्टर AC है, इसमें प्रॉब्लम ये हो रहा है, सब ठीक है बस कूलिंग नहीं हो रहा है। तो हम लोग चेक किया, चेक करने के बाद देखा कि इसका जो कंडेंसर पूरे ब्लॉक है। तो हम लोग इसको कंडेंसर को अभी हाई प्रेशर पंप से जेट पंप से सर्विस करने वाला हूँ। तो हमारा जो सर्विस पंप है ये भी दिखा देता हूँ। ये सर्विस पंप है।